आप देख सकते हो अभी हम लोग शालदा ब्रिज में और यहाँ पे है गलिफ स्ट्रीट। तो चलिए चलते हैं गलिफ स्ट्रीट। जैसा कि आप देख सकते हैं हम लोग गलिफ स्ट्रीट में आ चुके हैं और मेरे ठीक पीछे में जो आपको ब्रिज नजर आ रहा है वो बैरकपुर ब्रिज है, उसे टाला ब्रिज भी बोलते हैं। तो इसके ठीक पास में ही गलिफ स्ट्रीट है। तो यहाँ पे आपको हर टाइप का एनिमल बर्ड्स देखने मिल जाएगा और उसके साथ साथ उसका एसेसरीज भी मिल जाएगा, सब होलसेल रेट में। तो चलिए चलते हैं गलिफ स्ट्रीट और देखते हैं यहाँ पे सकते हो हम लोग गलिफ स्ट्रीट मार्केट में हैं और यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ है। यहाँ पे हर टाइप का एनिमल बर्ड भी सबको देखने मिल जाएगा। इसके साथ साथ उसका एक्सेसरीज भी अवेलेबल है, सब होलसेल रेट में मिलता है। और अगर आप यहाँ पे आना चाहते हो तो संडे मॉर्निंग को ही आपको आना पड़ेगा और ये मार्केट सिर्फ संडे मॉर्निंग को ही लगता है जो 6 से 11 बजे तक।
आज का वीडियो देखा। आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करें, शेयर करें। और अभी तक आप लोगों ने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन क्लिक करना मत भूलना। और आप अगर यहाँ पे आना चाहते हैं तो मैंने आपको पहले ही बताया, संडे सुबह में ये मार्केट लगता है, तो आप संडे सुबह मॉर्निंग 6 से 11 के बीच आप आ सकते हो और आके अपना एनिमल कुछ भी आप ले सकते हो।